अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग सब लोग अपने घरों में ठीक हैं और इन्जॉय कर रहे हैं। अल्लाह ताला हम सबको अपनी सलामती रखे और सबको हिदायत दे कि वो इस तरीके की चीज़ें जो हो रही हैं कंट्री में वो ना हो। आप देख सकते हैं यहाँ पे सामने जो है वो थ्रेशर लगा हुआ था और गंदम जो थी वो छत के नीचे गिर रही थी। ये जो है ना मुझे देख के बहुत ज़्यादा नॉस्टैल्जिया होता है। मुझे अपने अब्बू का याद आता है कि उनके खेतों में भी ऐसे ही होता है और किस तरीके से एक किसान जो है वो मिट्टी तैयार करता है, ज़मीन तैयार करता है, फिर बोता है, फिर पानी लगाता है और चीज़ें करता है बाकी। तो जी बड़ा ही अच्छा लगता है। अल्लाह ताला हमारे किसानों को सेहत अता फ़रमाए, उनको हिम्मत ताकत दे और उनकी आमदनियों में इजाफ़ा फ़रमाए। यहाँ पे देखें हस्बैंड ने चॉकलेट केक बनाया था बॉक्स से, बहुत अच्छा बनाया था। अच्छा मुझे जो है वो डेज़र्ट्स वगैरह बिल्कुल भी इतने अच्छे बनाने नहीं आते, बट यहाँ पे जो है हस्बैंड जो है केक्स वगैरह अच्छे बनाते हैं। रात को मैंने क्लब सैंडविच खाया था, अल्हम्दुलिल्लाह जी बढ़िया था। तो उसमें से हस्बैंड ने एक ले लिया था तो मैंने कहा चलें आप खाएं। और फिर हम लोगों ने आज जो है जुम्मा पढ़ने के बाद मज़ेदार का चिकन का सालन खाया था रोटी के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह जी। और आगे आप देखिएगा बारिश की आवाज़ और किस तरीके से जो है वो इतना मज़ा आ रहा था देखने में। और अल्लाह ताला की रहमत है जी, रहमत बढ़ के बरसे। और जो है ना बारिश के वक्त दुआएं मांग लिया करें, क्या पता अल्लाह ताला कबूल अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको खैर और आफियत से रखे और आसानी फरमाए। नहीं अच्छा मौसम हो रहा था, बड़ा ही अच्छा लग रहा था। तो मैं चाहती हूँ आप जो है बारिश की आवाज़ सुने और इसको एंजॉय करते रहें।